लगातार 12 घंटे तक ट्रक चलाने के बाद ड्राइवर ने सोचा अब थोड़ा आराम करते हैं। इसको नींद आ रही थी कि एक रनिंग करने वाले लड़के ने ज़ोर से ट्रक की विंडो खटखटाई और बोला, क्या आप मुझे टाइम बता सकते हैं? ड्राइवर ने कहा, सुबह के 4:30 बजे हैं भाई। इतना कहकर वो फिर से सो गया। कुछ देर बाद फिर किसी ने आवाज़ दी और पूछा, भाई टाइम क्या हुआ है? ड्राइवर ने चलाते हुए कहा कि 4:40 हुए हैं। अब की बार इसने दिमाग लगाया। इस बार इसने सोने से पहले एक कागज़ पर लिखकर कांच पर चिपका दिया कि कितने बजे हैं, मुझे नहीं पता। तभी किसी गुजरने वाले ने फिर से विंडो का खटखटाई और कहा, भाई साहब सुबह के 5 बजे हैं।